तो गाइज़ अभी आए हैं हम जंगलों में बांझ के लिए और आज धूप काफ़ी अच्छी खासी लगी हुई है। तो हमारा बांझ काट के हमने तैयार कर दिया है और अब हमारी घर जाने की तैयारी हो रही है। ये रहा हमारा घर नीचे पे। मम्मी हाय कर। हाय बाय बाय। तो यहाँ का मौसम आप देख सकते हो, चारों तरफ हरे भरे पेड़ हो गए हैं क्योंकि अब बरसात का सीज़न आने वाला है। तो एकदम चारों तरफ मस्त लग रहा है। बाकी अब हम निकलते हैं घर की ओर। मम्मी भी उठाने लग गई अपना भारा और यहाँ पे है मेरा